यहाँ देखो। क्या कर रहा है? अज़लान अज़लान क्यों गुस्सा आ रहा है सुबह सुबह आपको? लाइला सुन के मजा अज़लान क्यों गुस्सा आ रहा है? मैंने तो नहीं पकड़ाया ना, मैंने नहीं पकड़ाया ना। पीछे शर्म नहीं आती आपको? क्या मसला है आपका? मेरे भाई बहन को क्यों डांट रहे हो? और डांटो इनको, ये कोई काम नहीं करते सही तरह। अज़लान दूध पियो जल्दी, दूध पियो। पकड़े अपना फीडर। मैं आपसे कह रही हूँ दूध पिए जल्दी। अज़लान खड़ा हो। मैं आपसे कह रही हूँ दूध पिए जल्दी। पकड़े अपना फीडर। जूस की तरह बड़ी शक्ल है। ड्रिंक सीधे हो जाइए। सुन रहे? अज़लान यहाँ देखो। अब बात नहीं सुनते। इधर पास सुनना। मम्मा बता करो। अज़लान क्यों इतना गुस्सा आ रहा है आपको? यहाँ देखो। रोशनी पाना, रोशनी ने देखेगा। दूध पियो जल्दी। ये है मेरे भाई की मस्तियाँ। अगली वीडियो के साथ हम हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।